आज आपको एक नया शहतूत की मैं इंट्रोडक्शन कराता हूँ। ये देखें, आउट ऑफ सीज़न कह लें या ये नई नस्ल कह लें, इसके पत्ते जो है वो आम तूत की तरह हैं। ये देखें, बड़े नहीं लेकिन है शहतूत है। जो वो भी दाने इसको लगे हुए हैं, फ्रूट लाया हुआ है, वो भी पका हुआ मीठा है माशाल्लाह। ये देखिए, तो ये शबीर साहब तोड़ रहे हैं। ये देखिए फ्रूट के पौधे, तो माशाल्लाह ये देखें, ये देखिए, ये पका हुआ गो आउट ऑफ सीज़न है लेकिन मीठा, इसमें जायका मीठा है। और ये कोई नई वैरायटी है, अभी उनके मालिक यहीं उनसे पूछेंगे कौन सी वैरायटी। ये देखिए शहतूत है। जज़ाकल्लाह।